बंद थोड़ी करिए। हाँ चलो चलो चलो। चीनी चाहिए हमें। तब मत ठीक है पर मैं चीनी जरूरी हूँ। अरे मैं क्या चला रहा न्यो। हाँ बहुत है बहुत है भैया। और दिखा 1 मिनट की है भाई और दिखा दे। एडिट कर दो चारों का हमें। और मोबाइल बंद कर रहा हूँ पता लगा बगल के ऊपर पास और दिखा दो हाँ हाँ ड्राइवर दिखा धर्मेंद्र भाई साहब है। जयपुर से नया ड्राइवर बुलाया गया है। मुझको देखा भैया पकड़ कर आगे को छोड़ के दिख जाए। बोल गए आराम से लीजिए आराम से एवं बोरो दिशा का कितना घबरो यार। कोदाल तो रीचत नहीं है कोदाल आराम से पहले में लगा ले पट्टी ले जाओ छतरी मग जाए वापी के फोटो में क्यों पल्ला वल्ला पहले जो लगा दीजिए ऊपर है कि वो पता है ना सही है भाई। बैग लिया मैं आऊँ ध्यान रखो क्या हो पीछे उतरते हुए दिखा